अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वेलकम बैक टू एमएम पिजन्स क्लब। कैसे हैं सब दोस्तों? खैर खैरियत से हैं? अच्छा जी, जैसा कि आपको लास्ट वीडियो में बताया था कि आज हमारा टूर्नामेंट हो रहा है 8 कबूतरों वाला। 7 का टाइम है, अभी टाइम हो चुका है, कबूतर निकालते हैं, ज़रा लेट हो गए हैं तो शार्ट सी कबूतरों की वीडियो बनाते हैं, फिर आपको अगली अपडेट देते हैं जो भी सीन है जी। ठीक है जी। ठीक है, ई परिंदा डबल मोर है जी। एक और मोर लगाएं जी। के टूर्नामेंट में डाल रहे हैं 92 नंबर, 13 नंबर, 36 नंबर, 53 नंबर राणा बदरंगी घोड़ा और ये 44 नंबर काला बच्चा जी। कबूतर निकल गए हैं, बस अब पल्ला मारना है और फिर इन्होंने जाना है आसमान। पौड़ी दो भाई। लें जी, उड़ गए हैं जी सारे। ये सामने इब्राहिम खान पल्ले मारते हुए, ये नीचे से शहबाज के उड़ गए हैं। ये ले जी, माशाल्लाह कबूतर उड़ गए हैं सारे। ये उस तरफ से हाजी साहब के भी उड़ गए, हाजी साहब भी पले मार रहे हैं। ये चेक करो जी, माशाल्लाह। बाकी अब थोड़ा थोड़ा जैसे जैसे ऊपर जाते हैं आपके साथ डिटेल शेयर करेंगे, साथ साथ बताते रहेंगे, अपडेट देते रहेंगे क्या सीन है क्या नहीं है। सर अल्लाह का शुक्र सारे उठ गए हैं। एक आधा कोई कबूतर होगा जो सामने होगा, अब समझ नहीं आ रही है अपना है या ये साथ इब्राहिम की छत उड़ रही है, वो हाजी साहब की उड़ रही है, ये नीचे शहबाज की उड़ रही है, इस तरफ खारी भाई की छत उड़ रही है। तकरीबन अपने इस गेड़े की तकरीबन 5 छतें 4-5 उड़ रही हैं, वकास भाई वाली छत उड़ रही है। तो बाकी अब जैसे जैसे नीचे आएंगे आपके साथ वीडियो कंटिन्यू करेंगे, वीडियो शेयर करेंगे सारी इंशाल्लाह। अल्लाह ने चाहा तो आप सब भाइयों ने दुआ करनी है कि अल्लाह पाक खैर खैरियत से करे, शौक़ अच्छा हो, कबूतर अच्छे उड़ जाएं इंशाल्लाह।